नमस्कार, इजी रेसिपी में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे खांसी की प्रतिरोधक चाय। जो खांसी को रोकने वाली चाय है, ये नॉर्मल चाय के जैसी होती है, बट इसमें हम काली मिर्ची और तुलसी के पत्ते भी ऐड करेंगे। हमने पानी 1 कप लिया है और 1 कप ही हम दूध लेंगे। पहले पानी को अच्छी तरह से उबाल आने देंगे। सबसे पहले हमें अदरक खीसी हुई है वो उसमें डालना है। अदरक थोड़ी ज़्यादा डालना है। अदरक थोड़ी ज़्यादा डालना है क्योंकि इसमें खांसी के लिए अदरक अच्छी होती है। काली मिर्च, आधा चम्मच काली मिर्च ली है हमने, काली मिर्च पाउडर। और तुलसी के पत्ते लिए हैं पहले ही, जिसे हम धो के सुखा कर रखे हैं। इसमें हम चाय पत्ती ऐड करेंगे जैसे हम नॉर्मल चाय में करते हैं। और जितनी हमें शक्कर हम रोज लेते हैं उतनी शक्कर लेना है। और अब हम इसे थोड़ी देर और उबलने देंगे ताकि तीनों चीज़ों का, काली मिर्च, अदरक, तुलसी का अच्छा टेस्ट उसमें आ जाए। तो हम उसमें दूध ऐड कर देंगे। 1 कप दूध लिया था मैंने और 1 कप पानी लिया है इसमें। अब उसे और अच्छी तरह से उबाल आने देंगे। चाय अच्छी तरह उबल गई है। अब हम गैस ऑफ कर देंगे और इसे कप में छान लेंगे। अब इस तरह से ये 2 कप चाय हमने बना ली है। यह हम डेली भी हम इस तरह से चाय पी सकते हैं। और यह चाय पीने से हमें खांसी, सर्दी, यह जो प्रॉब्लम डेली होते हैं सर्दी के दिनों में, वह नहीं होते हैं। अगर आपको मेरी यह रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।